मेरा न्यू वीडियो पे आप लोगों का स्वागत है। आज हम खाएंगे बंगाल का स्पेशल पीठे पुली, दूध दूध का बना हुआ पीठे पुली। ठीक है, चलिए खाना शुरू करते हैं। ये देखिए दूध का बना हुआ है। अंदर नारियल दिया हुआ है दोस्तों। पीठा खत्म हो गया, दूध बाकी है, दूध भी खा लेते हैं। खत्म।